आज हम लोग खेलने जा रहे हैं मिस्टर बीट 2। सो ये गाइस फाइनली इसकी वीडियो आ चुकी है गाइस, और गाइस आज इसका न्यू अपडेट आ चुका है। सो गाइस अभी चल के देखते हैं कि आके इसके कौन से नए अपडेट्स आई है। और गाइस मेरे को पता है कि थोड़ा सा पता है, इसका बेसमेंट अनलॉक हो चुका है। सो लेट्स बिगिन एंड ओके, चैनल को सब्सक्राइब करने से पहले कि लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो। तब तक वीडियो शुरू करते हैं, लेट्स गो। जैसे ये हमारे पास नया स्केप आया हुआ है, जो खाली बैठे। सो न्यू स्केप आया हुआ है, इसका नाम है हेलीकॉप्टर स्केप। ओके ठीक है, टनल, हाँ बढ़िया है। ओके हार्ड मोड नहीं, नॉर्मल मोड, अब बढ़िया लग रहा है ना। ठीक है, एक्टिव मिस्टर बीट गाइस, यहाँ पे कुछ आ रहा है। एक्टिव मिस्टर बीट एंड 30 नाइट्रो स्किन। भाई मतलब वो वाली स्किन जो हाँ भाई ऐड आ जाती है, मतलब वो वाली पुरानी वाली स्किन, मतलब मिस्टर बीट 1 वाली। यस, अब है करेंगे हम हेलीकॉप्टर स्किन। Okay. ओके I can't believe सूजन, ओके डॉक्टर वाइट, turned into एंथनी, pigs. अमेलिया, चलो दरवाजे खोलो। ओह It seems अरे that भाई, this drink तो बेसमेंट contained को my देखते हैं। father's concoction. अभी तो कुछ है नहीं How है। is that possible? बेसमेंट देखते हैं, क्या बेसमेंट खुला है? ओके ओह खुला है, अदर साइड से भाई लॉक है। वाह बेटे वाह, तो फटाफट जाते हैं और अब इसको नॉर्मल मोड में कंप्लीट करूँगा आज मैं। भाई कब तक रुक जा रे। अरे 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 ये ले, मुझे पता है कि तू एक सेकेंड। वाह, प्रिजनर ग्राउंडेड ऑफ द वीक। अमेरिका वाले तो GTV, ये एक्चुअली मैं करने वाला हूँ थिंक नूडल्स। मेरा फेवरेट यूट्यूबर थिंक नूडल्स। यस, चलते हैं और इसको लगा के हम निकलेंगे बाहर। पहले कुछ देख लो तो कुछ कोई है। वो क्या भाई वो क्या, और बताइए नहीं। ओके कार्ड्स कंप्लीटर, डिस्कवर हेलीपोर्ट। ऊपर वाले फ्लोर पे जा, भाई पागल हो गया भाई, ऊपर वाले में जाना है। वाह, वो है कहाँ पर? शायद ऊपर वाले फ्लोर में है का भाई, ऊपर वाले फ्लोर में को पता है मुझे होता है ऊपर वाले फ्लोर में है। देखा कि वही जगह जहाँ पर हम टेलीपोर्ट होते हैं। अच्छा मैं टेलीपोर्ट करके भी आ सकता था, कोई बात नहीं। ओह भाई ये तो नई चीज है, ये पहली बार देख रहा हूँ भाई, ये मैं पहली बार देख रहा हूँ यार। You find a heliport, find a way to ask for helicopter to come। भाई पढ़ने तो दे देते, नहीं पढ़ने नहीं थी है। ओके यहाँ पर हेलीकॉप्टर आएगा। ओ थिक नूडल्स यहाँ पर भी है। हेलो थिक नूडल्स, यहाँ पर भी थिक नहीं, यहाँ से ही है भाई। भाई सब भाई हेलीकॉप्टर का है, हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर आ जाओ, मेरे को ले जाओ। और कोई भी नहीं है यहाँ पर, टाइम पास क्यों कर रहा हूँ मैं? ओ भाई पिंजरा, ये टूटा हुआ था क्या? ये टूट कैसे गया? कोई आदमी गिरा है या फिर? ओके पिग 13, ओ वेट 13 मतलब पिग 13 भाई, तो मुझे पता। तो चलते हैं, टेल योर प्लान टू एंड्रू। Hi, I'm Andrew. और ये वही बात बोलते रहेगा भाई मेरा, इसलिए भाई मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। Are your friends and family pigs? If you can make sure you can make them human again, of course I'll help you. Still, jail is very dangerous. ये तो सबको पता है। Steal the prison key. Enter Mr. Beat lab. अब
उसने लैब में बना दी भाई तू, बेसमेंट में लैब। ये गलत बात है भाई, मिस्टर बीट की लैब इधर भी आ गई। हाय बहुत चैप्टर 1 में तो इट्स लॉक्ड बाय की। ओके वाह वॉशरूम। ओह ये ले, अबे शॉटगन ले लो बेटे। ओए ये कपड़े कैसे, किसी ने देखा नहीं तो चलो। अबे आ गई यार, यार खत्म हो गई। सो व्हाट द हेक, बेसमेंट इज अनलॉक्ड। हेलो कोई ये बता दो। Mr. Meat, come here. I found the girl. Don't run. You can't escape. भागो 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 भागो, प्रिजन की। भाई ये कौन है? अरे वो तो टेरी है, टेरी वो मिस्टर बीट का हेल्पर। बंदो एंटर सल्विया रूम। अभी सल्वे रूम कहाँ से मिलेगा? वो एक सेकेंड, ये है क्या सल्वे रूम? ओह मिल गया सल्वे रूम। अच्छा कम्युनिकेशन है ये होगी क्या? ये है क्या? ओह ये है, ये क्या है? अनलॉक बैक सिक्योरिटी डोर्स। कौन था ये? यू कौन था? फाइंड द लैब। अच्छा अरे भाई अरे भाई अरे भाई भाग लो भाग लो भाग लो भाग लो भाग लो। Mr. Meat, come here. ओ भाई टेरी खतरनाक है भाई। ओ ये क्या है? ब्लडी बेरी। अच्छा ये यहाँ से जाता है। यहाँ से जाता है कोल्ड ड्रिंक। माइनक्राफ्ट का कोल्ड ड्रिंक। वाह मिस्टर बी 2 में आ गया। व्हाट भाई ये कोई मजाक में चल रहा है? माइनक्राफ्ट को कोल्ड ड्रिंक भाई इधर चलो बाहर निकलो। ओके अच्छा अच्छा क्या है? प्रिपेयर द एंटीडोट। ओके डॉक्टर वाइस। Mr. Meat, come here. I found the girl. Can't escape. डॉक्टर वाइट। ओ ये ना डॉक्टर वाइट। सेव मी। ओके थर्ड चुनता हूँ। यस yeah I that why I'm talking. You tell me the ones how to make it with the ingredients. I take the notes. Mr. Meat, come here. I found the girl. Run. Escape. Don't run. You can't escape. Anybody here? अरे भाई shit यार, remaining 2 attempts. भाई क्या कर दिया मैंने? ये मैंने क्या कर दिया यार? पता नहीं क्या करना था यार, ये पता नहीं क्या समझ नहीं आ रहा। और ब्लॉकिंग लिक्विड। ओ ये रहा, इसको लो। ए कंप्लीट तो हो गया था, हो गया। ओके लो लो। अरे भाई यहाँ से ले सकते हो क्या? नहीं। ओके ओ छुपने की जगह। वाह भाई वाह, छुपने की जगह बना दी। कोई और भी है क्या? ओ ये गाइस नो लोकेटिंग भी भाई, दो जगह। फटाफट खुल जा। एस्कॉर्ट द डॉक्टर वाइट। ओके ओके ये इलेक्ट्रिकल चेयर। ओ ये पहली बार देख रहा हूँ। अरे भाई जगह तो दे दो भाई भगने की।
हाँ डॉक्टर वाइट आजा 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 नीचे आ और नीचे आ बेसमेंट रिवील थिंक अरे भाई ये तो वही है No! जल्दी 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 अच्छा अच्छा क्या कहता हूँ मैं सॉरी चल वो हो गए ये हुर्रे अब आ गए गेट द हुक अबे फॉक्सी का हॉक लाओगे क्या 5 Nights at Freddy's से ये क्या बना रहा है पागल है क्या तू डॉक्टर ये पूप का क्या हो रहा है ये क्या बोल दिया मैंने रेड पुश मिस्टर मीट 1 का भाई वही पार्ट है जो कि भाई वो मिस्टर मीट का वो वाला पार्ट जिसका वो रेड पोशन और वो क्या बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं हाँ वो पिग का पूप ओके गेट द हुक कहाँ से प्रिजनर के पास थोड़ी मिलेगा मुझे ये Mr. Meat, come here. चुप रह Oh, no! मिस्टर मीट प्लीज ऊपर से नहीं Hey, you. बोल Come over here. What is a woman like you doing in this part of the prison? You don't work here, do you? Get me out of here quick. I have an important thing to do. इम्पोर्टेंट थिंग वाह भाई बात के बाद भाई ऐड आ जाती है भाई जब क्यों आ जाती है ये तो पता होता है ठीक है See, you don't have the keys. ओह Well, if you do an errand for me, I'll compensate you with something you'll be interested in. The crippled guard has stolen something very important. Get it back for me. टेरीज हुक व्हाट टेरी मुझे पता था कि टेरी है वही फटाफट चलो If I get out of here, I'm sure we'll make some money. I want to buy myself something nice. वो इधर ही है The teddy that I have got will surely love it. Mr. Meat, come here. I found the girl. Don't run. ओके टेरी ओके तो गाइस मैं आपको माफ़ी करना चाहता हूँ मैंने गलती से पॉज कर दिया था भाई मैंने आपको वो वाला पार्ट नहीं दिखाया था कैबिनेट से बता देता तो मैंने कैबिनेट लिया फिर मैंने उस स्क्रूइंग किट लिया फिर मैंने गलती से पॉज का बटन दबा दी गलती से मैंने देखा भाई पॉज का बटन दबला हुआ है Pretty thing. Take this girl. I stole it भाई from Mr. दे Meat. जल्दी खोल जा यार जल्दी दे कुछ ओ लेट पूछ जल्दी आ वो लेके जाना साइंटिस्ट के पास है ना सही हो ना ठीक है ओ भाई चलो फटाफट चलो Don't run. You can't escape. ये ले दे मेरा पोशन जल्दी को चैन की साथ ले ली मेरे ये ले फाइट द लाइब्रेरी क्यों होता है मेरे साथ में क्यों लाइब्रेरी पास बच गया यार मैं बच गया मैं तो जाने ही वाला था मेरा नेट मैं बच गया मैं मेरे इतने भी
मिसेस हुए ना इतने गंदे मिसेस। एंटर द लाइब्रेरी। अच्छा वो Mr. प्रिजन का Meat, come here. यार कैसे दिख जाता भाई इसको, इधर दूर से भी इधर पास से भी, कैसे भाई तुमको सिखा दे यार। ओ पिंजरे बंद करके रखे हुए भाई, इतना भाई काला वाला बहुत डरावना है। अबे करो पिक अप द मेमो। अभी मेमो क्या होता है? कुछ भी लग रहा है भाई। मेमो मेमो क्या? मोमो जल्दी करो जल्दी करो। Get him! ओके पिक अप द मेमो। अरे भाई अरे भाई अरे भाई अरे भाई अरे वो वहाँ कैसे आया भाई? वहाँ पे तो मैंने उसको यहाँ मारा था। जल्दी खुल। जल्दी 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 जल्दी। चलो पिक अप द मेमो। ओ भाई एक सेकेंड, मैंने वो चीज़ तो नोटिस ही नहीं की। मैंने सेकेंड फ्लोर चेक ही नहीं किया। वाह चलो खुल जा, ऊपर चलते हैं। ये गाइस तो नया रूम है, ये देखो वार्डन रूम। ये नहीं खुल रहा था पर अब खुल चुका है। तो देखते गाइस वार्डन रूम कैसे दिखता है। 3 2 1 एंड गो। वाओ भाई हाय वार्डन रूम कितना मस्त दिख रहा है। पर एक सेकंड, अमेरिका का फ्लैग। ओके ये क्या है? बैबू ठीक ये होता है बैबू। वाओ फटाफट चलो नीचे, फटाफट चलो नीचे। उधर है उधर है उधर है। मैं बैठ जा रहा भाई, बस 3 स्टन है भाई। गो टू लाइब्रेरी। लाइब्रेरी वहाँ होती है। Anybody there? भाई मेरे को टक्कर लगा के वो मोटे ओए ओके गेंडा बोल दिया सीधा टक गया। ओके फ्लैग ओ सी भी क्या लिखा कर कोड है। ओके फ्लैग है सी सी फिर है बुक। ओके सी डी सी डी सी डी सी डी डी सी डी डी ए सी डी डी ए सी डी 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 ए सी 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 डी डी ए मतलब कि क्या बोलते हैं? सी डी डी ए। जो वार्डन ऑफिस में जाना है पर भाई क्यों? सी डी डी का सी डी डी ए का मतलब 3441 वो। ओके सी डी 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 वाह वाह रेडियो सैडल। ये माइनक्राफ्ट का सैडल के वो आ गया भाई। ऐसे कुछ माइनक्राफ्ट की चीजें ही डाले हैं। वाह चलो उठ बैगन सैडल पिग 13 ये ले। Yes. तू कैसे
पिग ने मार दिए यार, ये गलत बात है। ओके सो फॉर पुश द टेबल। ओ ओ ओके ओके सो कहाँ ड्रॉप किया तो मैं भूल गया यार। नहीं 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 बच गया। चुपचाप चल लो उधर, ये पिग भाई बहुत खतरनाक है। चलो वो म्यूटेड पिग ड्रॉप, पिग बस खत्म। बस इतनी जल्दी भाई, ये क्या बात हुई यार। Don't run. चलो फाइट द सिरिंज। सिरिंज कहीं देखा था, ये है। चलो लेट्स गो। रोड चलो रिसेप्शन। वाह भाई 5 मिनट की ऐड है, वाह जल्दी हो जा। ट्रैवलिंग टू डेस्टिनेशन। ओ डेस्टिनेशन पहुंचा। अरे भाई इधर क्यों बोल, ठीक करूँ पहले भाई। मैं बाउंटी हंटर, वो बाउंटी हंटर है। सो पहले अभी भी अपनी बॉम्ब को, फिर मैं अपनी, अरे भाई रुक जा। फिर अब फिर से जाना है। Mr. Meat, come here. Oh, don't run. You can't. साइड हो जाएगा। अरे भाई क्यों हो जाता है फाइट 10। ओ डॉक्टर वाइट। Mr. Meat, come here. I found the girl. कौन सी गर्ल? भाई अगर रेबेक्का फिर से पेगा बच जाती ना, फिर तो भाई स्टार्ट खत्म हो गए मेरे पास। अबे यार भाई क्यों मेरे साथ ऐसा होता है। वो आ जा उतरी, तेरे पे लगाओगे उतरी भाई, भाई गंदा लगेगा। ये ले, अभी आखिरी है, अब ले लिया। Pick up get the replacement cable. Here is here replacement cable. This place. Mr. Meat, come here. अरे यार, I फंस found the दिया। girl. ओके क्या करना है? ओह रिक्वेस्ट अ हेलीकॉप्टर। अच्छा गन, ओ है मूव। बेटे आजा,
कहाँ पर है? ओ भाई दरवाजा बंद ही कर रखा है। अच्छा बेटा, मेरे पास कोई और चांस नहीं है भाई, मेरे पास एक ही लाइफ है, मुझे उसको मारना ही पड़ेगा। डैड सॉरी, मुझे मारना पड़ेगा पर बहुत गंदा लगेगा। जल्दी आ जाओ डैड। मिस्टर बीट भाई असली लगे, मिस्टर बीट के कपड़े पहने हुए हैं। अब जल्दी आ, पटरी में निकलना है, सॉरी हेलीकॉप्टर में निकलना है। ये ले बर्बाद है गई बिग बंदूक चाहिए। रिक्वेस्ट अ हेलीकॉप्टर। मैं इसको क्यों बुलाया? थोड़ी भी बुलाता ही नहीं इसको। अबे अरे पीछे कैसा जाता है? गन दे दे भाई, स्टन कर दो उसको भी। ठीक है, साइड से चलो। लुक फॉर भाई, मैं ये तो थोड़ा सा हिंट लेना ही पड़ेगा क्योंकि मेरे को, मैं पहली बार खेलना, मेरे को नहीं पता कि हैट भी होता है। भाई टोपी किसको देनी है? ओ रास्ता पता। बंदूक मिल गई उसको फिर से। गिव द एक्सक्यूज हैट टू एंड्रू, मतलब उस पुलिस वाले को। अरे मैं स्टंट क्यों नहीं ले सकता? अब यार मैं ऐड देख नहीं कर सकता, बंद। चलो हो गया काम। क्या हैडी एंड्रू, ये ले। It's special. I feel the strength of it. स्ट्रेंथ ऑफ इट। ओ एंड्रू, जाओ एंड्रू, आ जाओ। Well, now Rebecca is gonna have to play her part. Will she get them to come and rescue us? Oh, पहले meet the others. डैड आपको देख के जाऊंगा मैं मजाक कर रहा हूँ। चलो ऊपर मुझे पता है। एंड्रू, हाय एंड्रू, हट जा। डैड मॉम। Great, Rebecca, you did it. ओके, चिक नूडल्स का पोस्टर बना हुआ था। My daughter Rebecca is a hero. Wow. Thank you, sister. I had no doubt that you would save us all. भाई साहब, ओ हेलीकॉप्टर, पुलिस हेलीकॉप्टर। भाई मेरे को जुकाम है बिल्कुल भी, इसलिए भाई रिकॉर्डिंग। Come on, get in the helicopter quickly. Everything is over. जल्दी करो भाई। One last effort. Let's get out of here. Quickly, please. You have all done very well. You are truly brave, especially you. ये क्या है? Goodbye, Father. रेबेका अपने पापा को छोड़ के जाएगा। उसके डैडी का नाम मिस्टर मीट है, मतलब मिस्टर तंदूरी। Mr. Meat, Rebecca is a very smart girl. Not only has she managed to escape from prison Yes. in one piece with all of the people, but she has also transformed her friends into humans. Yes, आदमी डाल दिया। The girl is pretty smart. She resembles her father in that way. अब क्या करेंगे भाई, अब तो निकल चुके हैं। अभी हंस रहा है टेरी, हंस रहा है।
Well, what are you going to do now? what are we going to do now? Okay. Reinforcements won't take too long to arrive. As usual, Okay. pack up our things and take the business to a place where the taste of good pork is appreciated. अब क्या हुआ? Oh. You have escaped, but Mr. Meat is still controlling the prison. What? Are you kidding me, यार? भाई क्या मेरे को बैज मिला सिल्वर का? क्योंकि अगले में हार्ड मूड ट्राई करूंगा। What? अरे हाँ मैंने हार्ड मूड कंप्लीट किया है। वाह गोल्ड का मिल गया। सही भाई मिल गया। ओके चलो गाइस आज की वीडियो में देखा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। देखते मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।